वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। मैं तुहाडी होस्ट रीत कौर न्यूज़ टीवी 84 दे नाल। व्यूअर्स, टीवी 84 न्यूज़ नूं इह माण हासिल है कि असी कई महीने पहला पंजाब दे साबका डायरैक्टर जनरल प्रिजन्स शशिकांत जी नूं दर्शकों के रूबरू करके पंजाब विच ड्रग्स माफिया वालों खेडी जा रही मौत की खेड जिस राही नौजवानी का घान किया जा रहा सीगा जग जाहिर किया सी। साडे प्रोग्राम विच ही शशिकांत जी ने दस्या सी कि किवें पंजाब विच सालाना 60,000 करोड़ रुपए का गैर कानूनी धंधा किया जाता है। शशिकांत जी ओ बहादुर पंजाबी हैं जिन्होंने इस मुद्दे नूं आधार बना के जिथे पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट विच पटीशन दायर की उत्थे खतरियां की परवाह ना करते हुए पिंड पिंड जाके नशियां दे खिलाफ जागरूकता पैदा करने की लहर नूं भी शुरू किया। अज इन्हां जतनां दे नतीजे सामने हैं। एक पासे पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट विच इस इशू ते सुनवाई चल रही है अते दूसरे पासे पंजाब सरकार नूं भी मजबूरी वस इस संबंधी कुछ कार्रवाई करनी पै रही है। पिछले दिनों दी मीडिया रिपोर्टां अनुसार SSP पटियाला ने दावा किया है कि उन्होंने एक साबका डिसमिस DSP पुलिस जगदीश भोला ते उसकी गैंग नूं फड़िया है जिस विच अकाली दल बादल दी यूथ विंग दे सकत्तर समेत कई अकाली आगू वर्कर्स भी शामिल हैं। इन्हां खबरां दा इन्ना तिखा असर होया है कि हुण कांग्रेस समेत दूसरिया विरोधी धिरां ने भी इस ड्रग्स माफिया नूं नत्थ पाउण दी मंग कीती है। दो तीन दिन पहला शशिकांत जी एक 5 मैंबरी वफद दे नाल जिस विच लैफ्टिनेंट जनरल करतार सिंह, सिख स्कॉलर गुरतेज सिंह फ्रॉम चंडीगढ़, अकाली दल पंच प्रधानी दे सरदार हरपाल सिंह चीमा ते प्रसिद्ध कीर्तनीय भाई बलदीप सिंह शामिल सन दिल्ली विच चीफ इलैक्शन कमिश्नर नूं मिले। इन्हां ने मंग कीती है कि 2014 दीआं पार्लीमेंट चोणां विच इह यकीनी बनाया जावे कि पंजाब विच वोटां लैण लई नशे ना वंडे जा सकन। अज असीं इन्हां ही अड अड विशेआं ते बहुत ही माणयोग शशिकांत जी नाल गल्लबात करांगे जो साडे हुण फोन लाइन ते जुड़ चुके ने। जी शशिकांत जी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। गुरु फतेह, जिहड़े सुनने वाले हैगे ने रब उहनां नूं उहनां दे परिवारां ते मेहर रखे। ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਹਾਂ, ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਰ ਦੁੱਖ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਮਹਾਉ ਦੀ ਅਦਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ NRI ਭੈਣ ਭਰਾ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਿੰਤਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਸ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸੁਚੇਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਜੱਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਜੀ ਜੀ, ਸ਼ਸ਼ੀਕਾਂਤ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਭੋਲਾ ਅਤੇ ਔਲਖ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗਾ, ਆਪਦੇ ਅਲਮਾਨ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਕੇਸ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਫੜਿਆ ਹੈਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਕਰਨਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕੌਣ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ, ਕਿ 200 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਰੱਗਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਡਰੱਗਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਕੈਮੀਕਲਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈਆਂ ਜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀਆਂ, ਨਸ਼ੀਲੀ ਦਵਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਫੜੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸਨ। ਉਹ ਕੇਸ ਮੈਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਹੈਗਾ ਜੈਸਾ ਰਫਾ ਦਫਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਾ ਕੇਸ ਦੀ ਥੋੜਾ ਰਫਾ ਦਫਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਰੇਡੀਓ ਰਾਹੀਂ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਤੁਹਾਡੇ TV ਰਾਹੀਂ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੇਸ ਨਾ ਜਾਣ ਦੇਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਯਕੀਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਚਲੋ ਚਾਹੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਡਰ ਕਰਕੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਕੀਤਾ। ਪਰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਕੇਸਿਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਖੁਰਦ ਬੁਰਦ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹ ਵਾਲਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜਾ ਭੋਲੇ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸਕਾਲਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਸਾਬਕਾ ਸੀਨੀਅਰ ਆਰਮੀ ਆਫਿਸਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਰਾਗੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੀਰਤਨੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਗੱਲ ਪ੍ਰੂਵ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਵੱਲੋਂ ਹੈਗਾ, ਡਰੱਗ ਮਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਨੀਰੀ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਲਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਦੁਰਵਰਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ,
बिल्कुल वीर जी, तुसीं पहलां कहा कि जिस तरह बाहर जिहड़ी संगतां ने ओह तां इस चीज़ लई चिंता करदियां ने, पर पंजाब विच बैठे हजे इन्ना उन्हां ते असर नहीं होया। पर जिहड़ी तुसीं पंजाब दे पिंडां विच जा जा के ड्रग प्रति जागरूकता मुहिम शुरू कीती सी, तुहानूं उस विच किन्ना हुंगारा मिलिया? कि इह हजे भी मुहिम चल रही है, इस बारे थोड़ी जानकारी दिओ। इह मुहिम जिहड़ी हैगी बीबा जी, इह तां चलूगी मेरे ख्याल सिर्फ अपनी जिहड़ी उमर हैगी उहदे विच भी नहीं, बल्कि आने वाले जिहड़ी नस्लां हैगियां ने उहनां नूं भी इस मुहिम नूं लगातार चालू रखना पड़ेगा, क्योंकि ड्रग स्मगलर है उन्होंने हमेशा कोशिश होंगी हैगी है कि ड्रग जी है जाते रहन। और पिंड वाले गल होंगी, जब पिंड जाओ तो गल होंगी है कि ठीक है तुम हूं तो कर रहे हैं कौन, छेती इलेक्शन आ रहे हैं, फिर यह सारी चीजा जी है मुफ्त वंडिया जाएगी, फिर नवे नौजवान जेडे कि अज तक इस चक्कर च नहीं पे है उन्होंने भी शुरू कर देना है। हाँ जी जी, जिस तुसीं इलैक्शन की गल की, तुसीं पिछले दिन ही अपने तुसीं पांच मैंबरी वफद दे नाल चीफ इलैक्शन कमिश्नर नूं मिले हैं, तो 2014 दी पार्लीमेंट चोणां दौरान पंजाब विच ड्रग्स के वर्तारे नूं रोकण की मंग की है, उन्हां दा इस बारे की रिस्पांस सीगा, ते तुहानूं की लगता कि ड्रग्स रुकेगी? तुसीं अपनी इस बारे जानकारी दिओ। बीबा जी, असं मिले से इलेक्शन कमिशन नूं, सारियां गल सारे तो पहले गल तो यही कही कि इलेक्शन कमिशन जिहड़ा हैगा है वह इस मुल्क की हिंदुस्तान की एक स्टैट्यूटरी बॉडी हैगी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैगी, जिहदा काम सिर्फ इको हैगा है, वह हैगा है कि इलेक्शन जिहड़े हैगे ने फ्री एंड फेयर होने चाहिए हैगे ने। हाँ जी, जे वह फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करा सकते हैगे ने, तो उन्होंने जिहड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल बैकिंग हैगी है, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल जिहड़ी एग्जिस्टेंस हैगी है, उहदे उत्ते मैं किंतु परंतु की सी अजी सारे मैंबरां ने जा करके उत्ते। दूजा असी गल जाके यही की सी कि पंजाब दे विच इन्नी ड्रग्स हैगियां ने, हुण जिहड़े पोला जगदीश पोला वगैरह के केसिस जिहड़े हैगे ने ओह भी दस्से सन, 60,000 करोड़ रुपए सलाना का व्यापार अंबरसर बॉर्डर तो जिहड़ा हैगा वह दस्सिया सी। और तुहानूं जान के शौक लगेगा कि इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि उन्हां नूं पता हैगा कि पंजाब दे विच ड्रग्स दी अते ड्रग मनी दी दुर्वरतों होंदी हैगी है। हाँ जी, उन्होंने 2012 के जिहड़े इलेक्शन होए सन पंजाब च बीबा जी, उहदे कोई लिस्ट कढ़ी सी जिहदे च उन्होंने दस्सिया हॉरीफाइंग फिगर सन कि इन्नी ड्रग्स फड़ी गई सी, इन्ने पैसे फड़े गए सन। हाँ जी, बाद उस वेले दा चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिहड़ा सी उहने एक डीओ बाय नेम भारत दे प्रधानमंत्री नूं भी लिखिया सी कि पंजाब दे विच इन्नी ड्रग्स हैगियां ने, इन्नी उहदी दुर्वरतों हो रही हैगी है जी, पर उहदा असर तो कुछ होया नहीं। हुण जिहड़ा असीं वेख रहे हैगे ने हाई कोर्ट दे डर करके हो रहा हैगा है, जे हाई कोर्ट दा शायद डर ना होंदा तां इह वी ना होंदा। जी बिल्कुल, तो वीर जी ये भी दस रहे इस ड्रग्स संबंधी जी पंजाब सरकार ते सेंटर सरकार इस मुद्दे नूं लैके ब्लेम गेम खेड रही है, तुसीं इस बारे की सोचते हो? मैं कहांगा कि दोनों दोषी हैगे ने जी, सारे तो वड्डी गल तो यही होंदी हैगी, सारे तो आसान गल हैगी कि तुसीं मेरे उत्ते दोष लाओ मैं तुहाडे दोष लावां। हाँ जी, अल्टीमेटली जिहड़ा हैगा रहिंदा किथे भी नहीं हैगा, गल जिहड़ी हैगी गल्लां च जिहड़ी खरी निकल जांदी है मुक जांदी हैगी, पर इस गल नूं मैं दोषी मनना हैगा इस हिंदुस्तान की सरकार, इस मुल्क की सरकार, अकाली सरकार, पंजाब सरकार दोवां नूं दोषी मनदा है। वाई ओनली अकाली सरकार, इहदे पहले कांग्रेस भी रह चुकी हैगी है, उन्हां दे रजीम च भी स्मगलिंग होंदी सी, मोटी स्मगलिंग होंदी सी। यह सारी पोलीटिकल पार्टी जिहड़ी हैगी ने पंजाब दीआं अते इस मुल्क की जिहड़ी सरकार हैगीआं ने वह दोषी हैगीआं ने, वह कल्प्रिट हैगीआं ने, इस गल तों कोई इनकार नहीं कर सकता। बिल्कुल, तो वीर जी ये भी दसो थोड़े वालों जी ड्रग्स संबंधी पटीशन पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में तुसीं डायर की सी, उसकी की अपडेट्स है, उसका की स्टेटस है, इस बारे भी थोड़ी जानकारी दिओ। उन्होंने कहा कि जो असीं पटीशन दायर की हैगी उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नूं अते गवर्नमेंट ऑफ पंजाब नूं ते उन्हां दे जिहड़े कंसर्न अधारे हैगे ने बीएसएफ वगैरह भी सारे विचकार शामिल हैगे ने, उन सारे नोटिस होए सन, उन्होंने अपने एफिडेविट जिहड़े हैगे ने 11 दिसंबर तक हाई कोर्ट जमा करने हैगे ने। 11 दिसंबर तो दो हफ्ते पहले, दो हफ्ते का टाइम मैंने हाई कोर्ट ने दिता सी कि उन एफिडेविट से रिप्लाई जिहड़ी हैगी है, जिहड़ा रिएक्शन हैगी है कोर्ट वालों जिहड़ी बनानी हैगी है, वह मैं बना करके कोर्ट के पेश करांगा। अजे तक तो मैंने उन्होंने पंजाब सरकार अते भारत सरकार के जिहड़े एफिडेविट्स हैगे नहीं मिले हैगे ने, मिलणगे उहदे बाद मैं जवाब देंगा। और अगली तरीक जिहड़ी हैगी 11 दिसंबर है, यह मैं अपने मेरे जिहड़े भैन भरा हैगे ने, मेरे जिहड़े परिवार के मैंबर्स हैगे ने, पंजाब का परिवार जिहड़ा हैगा, पंजाबी परिवार जिहड़ा हैगा, पंजाबी कौम, उन्होंने याद उन्होंने मैं इस गल का अश्योरेंस देना हैगा ये जिहड़ा मुहिम हैगा, ये जिहड़ी जंग हैगी है चलती रहेगी एज लोंग एज एनी ऑफ अस आर अलाइव। जी,
ਤੇ ਵੀ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਨਕਸ਼ਾਫ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ 50% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਹਾਰਡ ਕੋਰ ਡਰੱਗਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਵੱਸਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਚਲੋ ਈਜ਼ੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗਸ ਲੈਣਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ ਪਰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗਸ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਬਾਰੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ बिल्कुल जी पंजाब सरकार के जो कुछ पॉलिटिशियंस है उन्होंने इस बारे में मुबारकबाद देना चाहवागा। यह मुबारकबाद मैं एक टीचर के तौर पर दे रहा है। जो मैं DGB प्रिजन से उस वे गल आई थी कि पंजाब की एक वड्डी जेल के एक किलो के हीरोइन की दुरवरतों रोज होंगी सी मतलब 5 करोड़ उस वे पंजाब 29 जेल सन जे तुम 29 ना लाओ 29 किलो लाओ 10 किलो भी लाओ यह मतलब रोज 50 करोड़ रुपये का व्यापार होंदा सी। और उस वे की स्टडी बीबा जी इंडिकेट करती थी कि 50% बंदे करीब है 52% वो ड्रग लेंदे है। कुछ समय पहले पंजाब सरकार के एक अफसर ने SDM कोट कपूरा ने सरकार के कहने एक रिपोर्ट बनाई थी जेलों के बारे जिसे उन्हें कहा कि पंजाब के 85% जोड़े इनमेट्स है ड्रग एडिक्ट है। यदा मतलब है पिछले साल डेढ़ साल के इन्नी तरक्की हुई हैगी है कि 52 तो हम 85% हो गए हैं। कि सानू पंजाब सरकार नू ते उन्हां दे मंत्रियों नू मुबारकबाद नहीं देनी चाहिए हैगी ते उन्हां दे तोहमत नहीं लानी चाहिए हैगी है कि शर्म आनी चाहिए हैगी उन्हां नू इस गल की कैप्टिव ऑडियंस नू नशेड़ी बना रहे हैगे ने। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो वीर जी सारा वक्त हो गया एक छोटे जे ब्रेक का, ब्रेक तो बाद सवाल सिलसिले इसी तरह जारी रहेगा तो साना लाइन पर इसी तरह बने रहो। वीर वक्त हो गया एक छोटे जे ब्रेक का, कीप वॉचिंग न्यूज़ TV 84 द नाल, वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक।